हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल अलीज़ा व्लॉग्स। और आज हम वापस बाहर निकल चुके हैं एक नए सफ़र के साथ। और आज हमारे साथ बैठी है सादो भी। शब्बा हाय करो, हाय। और अभी इस वक्त हम लोग जा रहे हैं बॉम्बे। और आपकी मोस्ट फेवरेट एंटरटेनर इस वक्त सो रही है। तो आप एंजॉय कीजिए ब्लॉग को और ये वीडियो को एंड तक देखते चाहिए। और जो लोग नए हैं प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल अलीज़ा व्लॉग्स। और आज हम लोग बैठ गए हैं निज़ारी में। जैसे कि मैंने आपको बताया था, हम पहले ईस्टर्न फ्रीवे रोड पे थे। अभी हम लोग फिर दरगाह गए सीधा, उससे फिर हम लोग अभी निज़ारी आ चुके हैं यहाँ पे। और आपकी एंटरटेनर उठ चुकी है। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं निज़ारी में बैठी हूँ और ना आज मैं भुर्जी पाव खा रही हूँ। हाँ, मैं यहाँ बहुत बार आ चुकी हूँ। कितनी बार आ चुके हो? 10 बार। और कल है ना ईद है और मैं बहुत खुश भी हूँ। मेहंदी लगाऊँ? हाँ, मैं रात को लगा रही हूँ आज रात। मेहंदी लगा रहे हो? हाँ। और है ना पता है, मैं ना भुर्जी पाव खाऊंगी और मैं चिकन भी खाऊंगी और सीख कबाब भी खाऊंगी। और मैं अब एक काम करो, पूरा होटल ही खा जाओ। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। और मैं ना बताऊंगी कि हाँ रिव्यू दोगे? हाँ, रिव्यू दूंगी और टेस्ट करके भी बताऊंगी। तो गाइस कमेंट में बोलना कि आपको ये होटल कैसी लगी। और ना इस होटल में आके ना खा के बैठना। यहाँ का खाना बहुत अच्छा है, खास करके भुर्जी और खीमा। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम मतलब निज़ारी में बैठकर भी खाए। और अब मैं अभी आइसक्रीम भी खा रही हूँ। अब बहुत अच्छी आइसक्रीम है। और ये सारी हाँ स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम है। ये मेरी सबसे फेवरेट आइसक्रीम है। ये सारी स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। तो हम आपको मिलते हैं, मतलब अभी हम शॉपिंग भी करेंगे तो हम आपको अभी बताएंगे। हाय गाइस, मैं अभी लेमंटन में जा रही हूँ, अभी बॉम्बे में। और इससे पहले कहाँ थे आप? निज़ारी। क्या खाए? ऑमलेट खाई, भुर्जी खाई, खीमा खाई, पुडिंग खाई, मस्का पाव खाई। इतनी सारी चीज़ें। हाँ। वाओ, अलीज़ा अल्ट्रा प्रो मैक्स। और मैं अभी मज़े कर रही हूँ बहुत। आपके हाथ में क्या है ये मेरी नई घड़ी है। नहीं, आपके उंगलियों में। ओ, ये मेरी नई अंगूठी है। सब कुछ नया है। हाँ, इयररिंग भी, ग्लासेस। हम आपको मिलते हैं लेमंटन रोड पे। हम आपको मिलते हैं लेमंटन रोड। तो ये था हमारी 14th एपिसोड का पार्ट 1। और इसका नेक्स्ट पार्ट भी बहुत जल्दी आएगा। और अगर आपको इसी पीसी के कॉन्फ़िगरेशन और स्पेसिफिकेशंस जानने हैं तो आपको नेक्स्ट पार्ट का इंतज़ार करना पड़ेगा। और मैं मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट पार्ट में। टिल देन डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल अलीज़ा व्लॉग्स। बी सेफ,
Tea a lot.